कि तुम पढ़ते हो? हाँ, कहाँ पढ़ते हो? तो सरकारी में कि प्राइवेट में? सरकारी में। तो प्राइवेट में काहे नहीं जाते हो पढ़ने? गरीब बच्चा है तब नहीं जाते हैं। अच्छा, गरीब बच्चा हो इसीलिए नहीं जाते हो? नहीं। कौन से क्लास में पढ़ते हो? 7 क्लास में। कौन से क्लास में? 7 क्लास में। 7 क्लास में? हाँ। पढ़ाना आता है? हाँ। कै तक? 10 तक। 9 का सुनाओ तो। 9 9 9 दिन 18 नहीं याद है बस।